स्टार्टिंग इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट बेनिफिशियंट द मोस्ट मर्सीफुल। डियर स्टूडेंट अस्सलामु अलैकुम, हाउ आर यू? आई एम योर फिजिक्स टीचर, माई नेम इज जावेद। वी विल स्टडी फिजिक्स फॉर क्लास 9 एंड 10 सिंस टेक्स्ट बुक बोर्ड करा जामशोर। सो वी विल स्टडी चैप्टर 2 विच इज टाइटल्ड मेजरमेंट। इन दिस चैप्टर वी विल स्टडी फिजिकल क्वांटिटीज एंड टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज, बेस यूनिट्स एंड प्रीफिक्सेस एंड सॉल्व सम न्यूमेरिकल्स। नाउ स्टूडेंट्स, यू नो व्हाट इज ए फिजिकल क्वांटिटी? Definition is that a quantity that can be measured is called a physical quantity. For example, length, mass, time, temperature, etc. These quantities can be measured by different measuring instruments. For example, you measure mass by balance, temperature with a thermometer, like that. So physical quantities are divided into two groups: fundamental or base quantity, second is derived quantity. Now what is fundamental or base quantity? In SI system, 7 physical quantities are specified as fundamental or base quantity. These are time, length, mass, amount of substance, temperature, electric current, luminous intensity. There are 7 base quantities. Now there are other quantities which is called derived. These are derived from these 7 base quantities. For example, speed, acceleration, volume, force, pressure, work, etc. Now students, you list all the 7 base quantities with their units. Now let's go. Number 1, time. Unit is second, symbol of the unit is small s. Number 2, length, unit is meter, symbol of unit is small m. Third is mass, unit is kilogram and its symbol is kg. Fourth quantity is amount of substances, unit is mole, symbol is MOL. Fifth quantity, temperature, unit is Kelvin and symbol is capital K. Sixth quantity is electric current, unit is ampere, symbol is capital A. Seventh quantity is luminous intensity, unit is candela and symbol is small cd. Now student, we will study another topic which is prefix. You know what is prefix? Prefix is used to express very large number or very small number. Now let us study first prefix for large numbers. Factor 10 to the power 18, prefix is hexa, symbol is capital E. Next, 10 to the power 15, prefix is peta, symbol is capital P. Next, 10 to the power 12, prefix is tera, symbol is capital T. Next, 10 to the power 9, prefix is giga, symbol is capital G.
That's 10 to the power 6. Prefix is mega, symbol is capital M. Next, 10 to the power 3, prefix is kilo, symbol is small k. Next, 10 to the power 2, prefix is hecto, symbol is small h. And in the last, 10 to the power 1 or 10, prefix is deca, symbol is small da. These were prefixes for very large number. Now we will study prefixes for small numbers. Now let's go. Factor 10 raised to the power minus 1. Prefix is deci, symbol is small d. Next, 10 raised to the power minus 2. Prefix is centi, symbol is small c. Then 10 raised to the power minus 3. Prefix is milli, symbol is small m. Next, 10 raised to the power minus 6. Symbol is micro and prefix is, symbol is micro, which is mu, Greek word mu, you can say symbol is used for this, prefix is micro, and this is, its symbol is mu, which is a Greek letter. Next is 10 raised to the power minus 9, prefix is nano, symbol is small n. Next, 10 raised to the power minus 12, prefix is pico, symbol is small p. Next, 10 raised to the power minus 15, prefix is femto, symbol is f. Next, 10 raised to the power minus 18, prefix is auto, symbol is small a. Now student, note that where I have mentioned capital and small, you must specify that, because there are symbols capital P, small p, like that. So you must consider where capital is used for symbol and where a small word letter is used. Now students, we will solve some numericals of chapter 2. चैप्टर 2 के न्यूमेरिकल्स बहुत कम हैं, इनमें से हम तीन न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं. तो पहला न्यूमेरिकल है 2.2. क्वेश्चन है, द मास ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इज 9.11 इंटू 10 रेस टू माइनस 31 केजी, कन्वर्ट इट इन ग्राम, मिलीग्राम एंड माइक्रोग्राम. इस सवाल, बहुत इजी सवाल है, इसमें इलेक्ट्रॉन का मास किलोग्राम में दिया हुआ, आपको सिर्फ इसको डिफरेंट यूनिट्स में कन्वर्ट करना है, यानी ग्राम में, मिलीग्राम में और माइक्रोग्राम में. अब ये आपको पता होना चाहिए कि मिलीग्राम, एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, कितने मिलीग्राम और कितने माइक्रोग्राम होते हैं. तो इसके पहले डाटा बना ले, मास इक्वल टू 9.11 इंटू 10 माइनस 31 केजी, और जो चीज़ रिक्वायर्ड है वो ग्राम इक्वल टू क्वेश्चन मार्क, सेकंड इज मिलीग्राम इक्वल टू क्वेश्चन मार्क, एंड थर्ड इज माइक्रोग्राम इज इक्वल टू क्वेश्चन मार्क. नाउ सॉल्यूशन ये है, अब हम सॉल्व करते हैं. मास 9.11 इंटू 10 माइनस 31 के जी, अब आपको इसे कन्वर्ट करना है ग्राम में. अब आपको पता है कि वन किलोग्राम जो होता है वो 1000 ग्राम के बराबर होता है. 1000 ग्राम मीन्स 10 टू द पावर 3. तो 10 टू द पावर 3 से आप मल्टीप्लाई करेंगे किलोग्राम को, तो वो ग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा. सो 9.11 इंटू 10 रेस टू माइनस 31 इंटू 10 पे पावर 3, इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 9.11 इंटू 10 रेस टू द पावर माइनस 28 ग्राम. स्टूडेंट, इस न्यूमेरिकल का दूसरा पार्ट है, गिवन मास को कन्वर्ट करना है मिलीग्राम में. तो आप इसी तरह लिखेंगे, गिवन मास 9.11 इंटू 10 रेस टू माइनस 31 केजी, जो कि आपने फर्स्ट पार्ट में कन्वर्ट किया था 9.11 इंटू 10 रेस टू माइनस 28 ग्राम. अब आपको पता है कि 1 ग्राम में 1000 मिलीग्राम होता है, 1000 मीन्स 10 पे पावर 3. तो ग्राम में आपने कन्वर्ट कर लिया था, 10 रेस टू माइनस 28 था. अब आप 10 स्क्वायर 3 से इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये मिलीग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा. इस तरह मास भी हो जाएगा 9.11 इंटू 10 स्क्वायर माइनस 28 इंटू 10 स्क्वायर पावर प्लस 3. तो पावर
ऐड हो जाएंगे क्योंकि बेस सेम है 10, तो आंसर होगा 9.11 × 10^-25 मिलीग्राम, और ये सेकंड पार्ट का आंसर है। अब थर्ड एंड लास्ट पार्ट पे आ जाते हैं, इसे कन्वर्ट करना है माइक्रोग्राम में, ठीक है। तो अब आपने ग्राम में कन्वर्ट किया था सेकंड पार्ट को, उसी को लेकर चलेंगे, 9.11 × 10^-28 ग्राम। अब आपको पता है कि 1 ग्राम में 10 पे पावर 6 ग्राम होते हैं, माइक्रो इज 10 पे पावर -6। तो जब आप ग्राम को माइक्रो में कन्वर्ट करेंगे तो +6 से आप उसे मल्टीप्लाई करेंगे, 10 पे पावर +6। सो उसी तरह चले आप, मास इक्वल टू 9.11 × 10^-28 ग्राम, जब आप इसे 10 पे पावर 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइक्रोग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा, तो आंसर होगा m = 9.11 × 10^-28 × 10^+6, और जब सिंप्लीफाई करेंगे तो मास होगा फाइनली 9.11 × 10^-22 माइक्रोग्राम। ये थर्ड पार्ट का आंसर है। स्टूडेंट, अब हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, न्यूमेरिकल 2.3। क्वेश्चन है, द रेडियस ऑफ हाइड्रोजन एटम इज 0.53 × 10^-10 मीटर, कन्वर्ट इट इन सेंटीमीटर, मिलीमीटर एंड नैनोमीटर। डेटा बना लें, जैसे न्यूमेरिकल सॉल्व करने का प्रोसीजर है, आप डेटा बनाते हैं फिर सॉल्व करते हैं। रेडियस r इक्वल टू 0.53 × 10^-10 मीटर, रिक्वायर्ड है नंबर 1 सेंटीमीटर इक्वल टू क्वेश्चन मार्क, नंबर 2 मिलीमीटर इक्वल टू क्वेश्चन मार्क, नंबर 3 नैनोमीटर इक्वल टू क्वेश्चन मार्क। ये तीन चीजें रिक्वायर्ड है। सॉल्यूशन पे आते हैं। नंबर 1, रेडियस इक्वल टू 0.53 × 10^-10 मीटर, राइट। अब आपको पता है कि 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, 100 मीन्स 10^2, तो मीटर को आप जब आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 10^2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो रेडियस हो जाएगा 0.53 × 10^-10 × 10^2, और सिंप्लीफाई करेंगे तो r इज इक्वल टू 0.53 × 10^-8 सेंटीमीटर। न्यूमेरिकल 2.3 का सेकंड पार्ट है, रेडियस गिवन है r इक्वल टू 0.53 × 10^-10 मीटर, इसे कन्वर्ट करना है मिलीमीटर में। अब सेंटीमीटर में हम कन्वर्ट कर चुके हैं। अब आपको पता है कि 1 मीटर में 1000 मिलीमीटर होता है, 1000 मीन्स 10^3, तो मीटर को जब 10^3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो मिलीमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो आप रेडियस इक्वल टू 0.53 × 10^-10 × 10^+3, और इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो r इक्वल टू 0.53 × 10^-10 + 3 हो जाएगा 10^-7 मिलीमीटर। तो ये सेकंड पार्ट का आंसर है। नाउ थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट में इसे कन्वर्ट करना है रेडियस को जो मीटर में गिवन है नैनोमीटर में, राइट। तो आप पहले इसी तरह लिखें, r इज रेडियस इक्वल टू 0.53 × 10^-10 मीटर। अब आपको पता होना चाहिए कि एक मीटर में कितने नैनोमीटर होते हैं, एक मीटर में 10^9 नैनोमीटर होते हैं। तो अब आप इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 10^9 से, तो वो मीटर नैनोमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। सो रेडियस इज इक्वल टू 0.53 × 10^-10 × 10^+9, और सिंप्लीफाई करेंगे तो रेडियस इज इक्वल टू 0.53 × 10^-10 + 9 इक्वल टू 0.53 × 10^-1 नैनोमीटर। सो ये थर्ड पार्ट का आंसर है, और इस तरह ये न्यूमेरिकल कंप्लीट हो गया। स्टूडेंट्स, अब हम अगला न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, 2.4। क्वेश्चन है, द टाइम टेकन बाय एन इलेक्ट्रॉन टू कंप्लीट 1 रोटेशन अबाउट इट्स न्यूक्लियस इज 0.5 × 10^-18 सेकंड्स, कन्वर्ट इट इंटू मिनट्स, आवर्स एंड माइक्रो सेकंड्स, राइट।
आप डेटा बना लें इसी तरह टाइम इज इक्वल टू 0.5 इंटू 10^-18 सेकेंड्स और रिक्वायर्ड है नंबर वन मिनट्स क्वेश्चन मार्क, नंबर टू आवर्स क्वेश्चन मार्क या नंबर थ्री माइक्रो सेकेंड्स क्वेश्चन मार्क, इन तीनों में कन्वर्ट करना है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि फैक्टर्स के एक के मिनट में कितने सेकंड और एक घंटे में कितने मिनट्स या सेकंड्स होते हैं और माइक्रो सेकंड्स कितने होते हैं एक घंटे में। तो नाउ वी विल प्रोसीड, नंबर वन कन्वर्ट करते हैं इसे मिनट्स में। तो गिवन डेटा है 0.5 × 10^-18 सेकंड्स, राइट। मिनट्स में आपको पता है कि वन मिनट में 60 सेकंड होते हैं, तो इसे 60 से जब डिवाइड करेंगे तो ये मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो टाइम इज इक्वल टू 0.5 × 10^-18 डिवाइडेड बाई 60, जब इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो टाइम जाएगा 8.33 × 10^-21 मिनट्स। स्टूडेंट अब हम सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं, इसमें कन्वर्ट करना है हमें गिवन टाइम को आवर्स में। सो गिवन टाइम है आपको पता है 0.5 × 10^-18। अब आपको पता है कि वन आवर में 60 मिनट होते हैं और वन मिनट में 60 सेकंड होते हैं, तो वन आवर में कितने सेकंड हो गए, 16 × 60 यानी 3600 सेकंड। तो गिवन टाइम सेकंड्स को जब आप 3600 सेकंड से डिवाइड करेंगे तो ये आवर में कन्वर्ट हो जाएगा। सो टाइम इज इक्वल टू 0.5 × 10^-18 डिवाइडेड बाई 3600 और जब आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा t इज इक्वल टू 1.388 × 10^-22 आवर्स। थर्ड पार्ट है, इसमें माइक्रो सेकंड्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। टाइम गिवन है वही 0.5 × 10^-18 सेकंड्स, ठीक है। अब आपको पता है कि वन सेकंड में 10^6 माइक्रो सेकंड्स होंगे, राइट। तो अब आप इस सेकंड्स को 10^6 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये माइक्रो सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरह टाइम हो जाएगा 0.5 × 10^-18 मल्टीप्लाइड बाई 10^+6 और जब आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो टाइम होगा 0.5 × 10^-12 माइक्रो सेकंड्स, जो कि आंसर है थर्ड पार्ट का। स्टूडेंट्स अब आपको होम असाइनमेंट दिया जा रहा है और पोस्ट एवेल्युएशन भी है। तो होम असाइनमेंट्स ये है, दो क्वेश्चंस हैं। तो नंबर वन क्वेश्चन है गिव सम SI प्रीफिक्सेस, क्वेश्चन टू है गिव सम SI बेस यूनिट्स और पोस्ट एवेल्युएशन में न्यूमेरिकल्स हैं। इसमें आपको सॉल्व करना है, मैं सिर्फ न्यूमेरिकल नंबर बता दूंगा चैप्टर का। सॉल्व द फॉलोइंग न्यूमेरिकल्स, चैप्टर टू के तीन न्यूमेरिकल्स दिए हैं पोस्ट एवेल्युएशन में, न्यूमेरिकल 2.2, 2.3 एंड 2.4।